हे गाइस, क्या हाल चाल है। मैंने आज अनबॉक्स करा है ये बीट एक्सपी स्मार्टवेयर स्मार्ट वॉच। मुझे ये काफ़ी सही लगा, अंडर 1000 था, इसलिए मैंने इसे ऑर्डर कर दिया। और इसे अनबॉक्स करने पे सबसे पहला जो मुझे दिखा, इसमें कोई प्रोटेक्शन लगा ही नहीं था स्क्रीन पे। चार्जिंग केबल भी ठीक ठाक था, बिल्ड क्वालिटी उतनी सही नहीं थी। और इसके बैक साइड पे जो कुछ स्क्रैचेस थे, इससे मेरा पूरा मूड ख़राब हो गया। बट स्टिल मैंने इसे ओपन करा और इसमें मुझे एक चीज़ अच्छा लगा है कि इसमें काफ़ी सारे फीचर्स हैं। लाइक कैलकुलेटर बहुत अच्छे से वर्क करता है, बीटी कॉलिंग है, बीपी, ऑक्सीजन लेवल, हार्ट रेट आप अच्छे से चेक कर सकते हो, एक्यूरेट दिखाता है। इसके साथ साथ आप इसमें गेम्स भी खेल सकते हो, उसमें प्री इंस्टॉल्ड गेम्स हैं। तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी है। ब्राइटनेस का भी लेवल सही है। और इसके साथ मुझे इस बॉक्स के अंदर में स्टिकर मिला, वारंटी कार्ड, एक वाउचर 500 का। अगर आप परचेज़ करते हो 5000 का प्रोडक्ट, तो आपको 500 का एक वाउचर मिलता है।